नमस्कार, मेरे चैनल पर आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी मसाला गुड़ की रेसिपी। ये मसाला गुड़ बहुत स्वास्थ्यवर्धक होता है। गुड़ शरीर को गर्म रखने में मदद करता है, साथ ही सर्दी, खांसी, सर्दी से होने वाली छोटी मोटी बीमारियों को भी ठीक करता है। मसाला गुड़ बनाना काफ़ी आसान है। इसके लिए सबसे पहले हम एक प्लेट में थोड़ा घी डालकर इसको अच्छे से प्लेट में फैलाकर ग्रीस कर लेंगे, क्योंकि हम मसाला गुड़ इसी प्लेट में सेट करने वाले हैं। और अब मैं यहाँ ले रही हूँ 700 ग्राम गुड़। आप यहाँ कोई भी गुड़ ले सकते हैं, बस आपका गुड़ साफ होना चाहिए। अब इस गुड़ को छोटा छोटा काट लेंगे। रोज खाना खाने के बाद गुड़ का एक टुकड़ा खाने से हमारा पाचन तंत्र अच्छे से काम करता है। ये हमारे बढ़ते वजन को कंट्रोल करने में भी बहुत हेल्प करता है। साथ ही गुड़ ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल रखता है, स्टेमिना बढ़ाता है, आँखों की कमजोरी और दिमाग के लिए भी काफ़ी फायदेमंद है। और इसमें कैल्शियम, फास्फोरस भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो कि हमारी हड्डियों को मजबूत बनाए रखता है। देखिए, यहाँ मैंने सारे गुड़ को अब काट लिया है। अब मैं यहाँ ले रही हूँ 1 कप डेसिकेटेड कोकोनट। आप चाहें तो इसकी जगह सूखा नारियल भी ले सकते हैं, जिसको गट, खोपरा या गोला भी बोलते हैं। और साथ ही मैं यहाँ ले रही हूँ 200 ग्राम कच्ची मूंगफली। अब गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे और इसमें हम मूंगफली डाल देंगे। इसको मीडियम फ्लेम पर ड्राई रोस्ट करेंगे। यहाँ हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमारी मूंगफली कच्ची न रह जाए, क्योंकि फिर मसाला गुड़ खाने में अच्छा नहीं लगता। मूंगफली में पर्याप्त मात्रा में आयरन, कैल्शियम, विटामिन ई और विटामिन B6 भरपूर मात्रा में मौजूद होता है। इसको खाने से शरीर की कई समस्याओं से छुटकारा मिलता है। सर्दियों के दिनों में मूंगफली खाने से दिल की समस्या के साथ साथ हड्डियों और शरीर में एनर्जी मिलती है। इसको रोज़ खाने से आपको कब्ज की समस्या कभी नहीं होगी। तो ये हमारी मूंगफली अच्छे से रोस्ट हो चुकी है। अब इसको एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब उसी पैन में डाल देंगे डेसिकेटेड कोकोनट और इसको धीमी आंच पर हल्का सा भून लेंगे। भूनने से ये मसाला गुड़ में ज़्यादा अच्छा लगेगा। नारियल खून की कमी को दूर करता है और इसमें एंटीऑक्सीडेंट मौजूद होते हैं, जो हमारे इम्यून सिस्टम के साथ साथ हार्ट को भी हेल्दी बनाए रखते हैं। नारियल बहुत जल्दी भुन जाता है। ये अच्छे से भुन चुका है। इसको भी मैं एक दूसरी प्लेट में निकाल दूंगी। अब उसी पैन में डालेंगे 1 बड़ी चम्मच सौंफ और 2 बड़ी चम्मच सफ़ेद तिल। आप चाहें तो यहाँ काले तिल भी ले सकते हैं। इसको भी मैं धीमी आंच पर हल्का सा भून लूँगी। तिल सर्दियों में हमें ज़रूर खाना चाहिए। तिल हमें कैंसर से बचाता है, तनाव कम करता है। इसमें मौजूद कैल्शियम, आयरन, मैग्नीशियम जैसे तत्व हमारे हार्ट की मांसपेशियों को अच्छे से काम करने में मदद करते हैं। साथ ही तिल हमारी स्किन के लिए, बालों के लिए बहुत ही अच्छा होता है। और सौंफ इसमें आप ज़रूर डालिएगा। सौंफ मसाला गुड़ का टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ाएगी। साथ ही शरीर के कई बीमारियों से बचाने में भी मदद करती है। ये डाइजेशन, पेट दर्द, आँखों की रोशनी के लिए भी लाभदायक है। तो यहाँ हमारा सौंफ और तिल भुन चुका है। इसको भी एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब यहाँ हमारी भुनी हुई मूंगफली भी ठंडी हो चुकी है और इसके छिलके काफ़ी अच्छे से उतर रहे हैं। ये छिलके हाथों से या किसी कपड़े से रगड़ने से आसानी से उतर जाते हैं। अगर फिर भी कोई छिलका रह जाए तो कोई बात नहीं। अब इस मूंगफली को ग्राइंडिंग जार में डालकर दरदरा पीस लेंगे। तो यहाँ मैंने मूंगफली को दरदरा पीस लिया है। दरदरी पिसी हुई मूंगफली गुड़ में बहुत टेस्टी लगती है। तो अब इसको साइड में रख देंगे। अब एक कढ़ाई में 1 चम्मच घी डालेंगे। इसमें हम देसी घी ही डालेंगे, तेल वगैरह का यूज नहीं करना है। घी गरम हो गया है। अब इसमें हमारा बारीक कटा हुआ गुड़ डाल देंगे और इसको लगातार चलाते रहेंगे जब तक कि हमारा गुड़ अच्छे से पिघल नहीं जाता। गैस की फ्लेम यहाँ मीडियम ही रखना है। और कई बार हमारा गुड़ बहुत टाइट हो जाता है, खाने में भी दिक्कत होती है। तो इससे बचने के लिए हमें यहाँ 1 से 2 छोटी चम्मच इसमें पानी डाल देना है, जिससे ये गुड़ बिल्कुल टाइट नहीं होगा।
यहाँ हमारा गुड़ अच्छे से मेल्ट हो चुका है। अब गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और इसमें डाल देंगे भुनी हुई सौंफ और तिल। साथ ही इसमें डालेंगे जायफल पाउडर आधा छोटा चम्मच। जायफल कुछ इस तरह का होता है। इसे हम छोटे बच्चों को सर्दी, खांसी, जुकाम और पेट दर्द संबंधी समस्याओं में पानी में घिस कर देते हैं। इसका टेस्ट भी हमारे मसाला गुड़ का स्वाद काफ़ी बढ़ाएगा। अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच दरदरी कुटी हुई काली मिर्च। काली मिर्च हमारी आँखों और दिमाग के लिए काफ़ी अच्छी होती है। अब इसमें डालेंगे आधा चम्मच सौंठ पाउडर और 1 चम्मच इलायची पाउडर। इन सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें डाल देंगे भुना हुआ नारियल और दरदरी पिसी हुई मूंगफली। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा मिश्रण बनकर तैयार है। इसको ग्रीस की हुई थाली में अच्छे से डालकर फैला लेंगे। अब इसमें गरम गरम में ही घी लगे चाकू से अच्छे से कट लगा लेंगे और इसको आधे से 1 घंटे के लिए ठंडा होने के लिए रख देंगे। ये देखिए 1 घंटे बाद ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसमें एक बार फिर से कट लगा लेंगे ताकि हमारा मसाला गुड़ आराम से निकल जाए। तो ये देखिए हमारा पौष्टिकता से भरपूर मसाला गुड़ बनकर तैयार है। ये गुड़ आपको स्वाद में किसी मिठाई से कम नहीं लगेगा। आप इस गुड़ को वैसे तो हर किसी भी समय खा सकते हैं, लेकिन रात को सोते समय गुनगुने दूध के साथ इस गुड़ को खा लेंगे तो थकावट, कमजोरी, जोड़ों का दर्द, कमर दर्द, खून की कमी, खांसी जुकाम से भी राहत मिलेगी। अगर आपको ये मसाला गुड़ की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।